ये बताएं गालिब भाई कि सर्दियों में बीमारियां बच्चों को बड़ों को बड़ा जकड़ लेती है। बहुत से लोग मेडिकल की तरफ जाते हैं, बहुत से लोग चाहते हैं कि हम देसी इलाज या हिकमत वाले की तरफ जाएं, तो वो क्या इस्तेमाल करें ऐसी चीज़ें कि उस बीमारी से बच सकें? देखिए, अभी जैसे डॉक्टर साहब ने फरमाया कि बहुत सारी ऐसी आलूदा हवाओं की वजह से जो कुछ बीमारियां हमारे नाक में जा रही होती हैं और हमारे थ्रोट में स्टे कर रही होती हैं। जैसे डॉक्टर साहब ने बोला कि मास्क लगाना बेहतर होगा, वो ज़रूर लगाएं। सेकेंडली, जिस तरह ह्यूमिडिटी की बात हुई, अगर ह्यूमिडिटी कम है या नाक में खुश्की हो रही है तो नमक का पानी, नॉर्मल स्लाइन वाटर भी ले सकते हैं जो कि मेडिकल स्टोर पर बहुत इजीली अवेलेबल होता है। वरना एक गिलास पानी लीजिए, एक चाय का चमचा नमक उसमें अच्छी तरीके से डिज़ोल्व कर लीजिए और उसको छान लीजिए। छानना ज़रूरी है ताकि उसमें कोई सॉलिड पार्टिकल ना रहे। उससे सिर्फ नाक साफ़ कर लें, पानी चढ़ाना नहीं है, सिर्फ नाक नॉर्मल जिस तरह वज़ू में साफ़ करते हैं, अगर ये साफ़ कर लें तो जो स्टे कर रहे हैं बैक्टीरियाज, जो ड्राइनेस हो रही है वो फौरी तौर पे बेहतर हो जाएगी। तो थोड़ा सा इम्यूनिटी लेवल जो कि हमारा लो होता है, जिसकी वजह से तमाम चीज़ें हो रही होती हैं, कंपैरेटिवली इसको थोड़ी सी सपोर्ट मिल जाएगी इन्फेक्शंस को थोड़ा सा मैनेज करने में। दैट्स इट। बाकी अगर बात की जाए तो सर्दी में बहुत सारे ऐसे डिजीज़ हो रहे होते हैं रिलेटेड टू लंग्स, रिलेटेड टू थ्रॉट, रिलेटेड टू साइनोसाइटिस के जो पेशेंट्स होते हैं खासकर वो सर्दी की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। तो उनके लिए एक छोटी सी कहवा या एक ग्रीन टी टाइप समझ लीजिए कि वो है। इसमें मैंने लौंग ली है तकरीबन 2 से 3, मेथी दाना तकरीबन आधा चाय का चमचा, काली मिर्च 2 से 3, दालचीनी का तकरीबन इतना बड़ा टुकड़ा 2 से 2.5 इंच का, और 1 इंच तक की अदरक, इससे तकरीबन चौथाई अदरक का टुकड़ा। ये अगर 1.5 कप पानी में पकाया जाए और छान कर जब आधा रह जाए तो छान कर पी लिया जाए, जिसमें थोड़ा सा शहद ऐड हो जाए, तो ये कहवा ना सिर्फ आपके थ्रोट को बेहतर करेगा, आपकी इम्यूनिटी को बेहतर करेगा। अगर लंग्स में या कोई भी माइनर चेस्ट इन्फेक्शन है तो फर्स्ट रेमेडी के तौर पे ये इस्तेमाल किया जा सकता है। ऑल्दो कि अगर कोई चीज़ ज़्यादा ख़राब हो रही है या अगर आप समझते हैं कि आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है तो यकीनन जाना चाहिए। होम रेमेडीज़ फर्स्ट इंप्रेशन या फर्स्ट एड के तौर पे तो यकीनन कारआमद हो सकती हैं, लेकिन अगर आपको ऐसा लग रहा है कि ये काम नहीं कर रही या सिवियरिटी बढ़ रही है आपके मर्ज में, तो यकीनन किसी मुस्तनद तबीब के पास जाके या डॉक्टर को कंसल्ट करें ताकि तमाम चीज़ों को असर नहीं हो रहा, आप समझ बढ़ रहा है। हम जितनी भी रेमेडीज़ बताते हैं हम कोशिश करते हैं कि वो रेमेडीज़ बताएं जो कि हर बंदा इजीली कंज्यूम कर सके, ना उसकी इफेक्टिविटी ऐसी हो कि किसी को रिएक्शन हो जाए या कोई ऐसी चीज़ हो जाए जिसकी वजह से वो परेशान हो। तो हम बहुत माइल्ड सी चीज़ बताते हैं ताकि हर बंदा जो कि टीवी पे देख रहा है वो बहुत ईजिली इसको कंज्यूम कर सके और किसी भी रिएक्शन का उसको सामना ना करना पड़े। अच्छा, ये आपने बताया अपना अदरक, इसमें अदरक ली तकरीबन आधा इंच का टुकड़ा, मैंने इसमें 4 से 5 लौंग ली, 4 से 5 मैंने इसमें काली मिर्च के दाने लिए, दालचीनी का टुकड़ा लिया मैंने एक तकरीबन 2 से 2.5 इंच का, 1.5 कप पानी में पकाया, जब आधा रह जाए तो छान कर दिन में 1 मरतबा ले लीजिए शहद ऐड करके। तो इससे ये सारे फ़ायदे हमें यकीनन मिलेंगे। ये कितनी चीज़ें हुई? 4 चीज़ें या 5? 4 चीज़ें। हाँ, 4 चीज़ें हुई। 5वीं चीज़ शहद। 5 मैंने कहा ना, जब 5 मुझे महसूस हो रही थी शहद लास्ट में, तो 4 जो ये सामने रखी हुई और 5 ही शहद डाल के पी ले, जिससे मेरा भी गला